सभी चिकित्सक गणों को नमस्कार। आज हम लोग पढ़ रहे हैं NHEH BSc कोर्स को, और इस NHEH BSc कोर्स में हम आज पढ़ेंगे काली खांसी, वूपिंग कफ, WHOOPING कफ। इसको अन्य भाषा में अन्य नाम से भी इसको जाना जाता है, अन्य भाषा नहीं बोल रहा हूँ, अन्य नाम से भी जाना जाता है। कुकुर खांसी, काली खांसी और पैटुइस इसको कहते हैं, पैटुसिस इसको कहा जाता है। इसके परिचय की बात करें तो ये प्रायः बच्चों में पाए जाने वाला एक तीव्र संक्रामक रोग है, जो तीव्र नज़ले के साथ खांसी का दौरा और उससे रिलेटेड युक्त जो खांसी होती है, जो एक वेग का अंत और एक विशिष्ट खोखो मतलब बोलना चाहिए वूफ, वूफ मतलब हो ऐसे वाला जो खांसी आता है उसमें की आवाज़, और उसमें लंबे एवं ध्वनि युक्त अंतश्राव मतलब जो सांस हम लेते हैं जहाँ से विंड पाइप का हूँ हूँ आवाज़ आता हो, वैसे जगह पे ये कहलाता है वूपिंग कफ। रोग के प्रमुख कारण क्या होते हैं? इसमें वेस्टेला पिस्ट्यूरिस नामक जीवाणु होता है, उससे ये होता है। अत्यंत संक्रामक जन्य व्याधि को, जो कि किसी भी आयु में हो सकता है, परंतु 5 वर्ष से जो कम के या 5 वर्ष तक के जो बच्चे होते हैं उनमें ये सर्वाधिक होता है। कभी कभी इसका अगर हम बात करते हैं तो ये एपिडेमिक रूप में भी होता है। इसमें खसरा हो गया, मिज़ल्स हो गया, वैसे जो निकलने के बाद भी इसके होने की संभावना अधिक होती है। इसका कारण जो होता है बाल्यावस्था में 2 से 12 वर्ष तक अधिक होता है। युवाओं में, युवतियों में ये कभी कभी देखा जाता है। गांव के जो अपेक्षित बात करें तो ये गांव से अधिक गांव की अपेक्षा ये अधिक शहर वालों को होता है। गांव में ये न के बराबर देखने को मिलता है। 5 वर्ष तक के जो बच्चे होते हैं उनमें ये कभी कभी मतलब डेंजरस कंडीशन को भी डेवलप कर देता है। रोग जो होता है संघातीय होता है, और 90% रोगी 5 वर्ष या इससे कम आयु के शिशु होते हैं। रोग के जीवाणु जो रोगी के कफ, थूक अथवा रोगी का व्यवहार किया हुआ जो रुमाल होता है, क्लॉथ होता है, वस्त्र होता है, वो उसमें सदा रहता है। इसके सहायक कारण क्या होते हैं? अहिंद आहार मतलब जो आहार आपके शरीर के लिए उचित नहीं है, उन आहार का सेवन करना। विहार जिसमें गंदी चीज़ें हैं, चाहे वो वायु हो, गंदे स्थान हो, या थोड़ी थोड़ी जगह पर बहुत सारे व्यक्तियों का वास आदि होता हो, मतलब बहुत सारे लोग एक झुंड में, जैसे कबीले लोग, खाना बदोश लोग जो होते हैं वो इकट्ठा रहते हैं, बहुत सारे लोग रहते हैं उसमें, और वो साफ़ सफाई की प्रधानता नहीं होती उनमें। तो जब ये नहीं होता है तो उस जगह पे इस टाइप की कंडीशंस कारण जनरेट होते हैं। कारण के बारे में बात हुई। अब हम बात करते हैं कि वूपिंग कफ में जो उसके लक्षण होते हैं वो किस प्रकार के होते हैं। तो ये संप्राय प्रातः काल में जो बात करते हैं तो ये 7 से 14 दिन तक का हो सकता है। सामान्यतः इसकी 3 अवस्थाएं होती हैं। पहला प्रतिशैया की अवस्था, जिसमें जुकाम होता है, खांसी एवं फीवर होता है। पहले खांसी कभी कभी उठती है और पर धीरे धीरे बढ़ती ही जाती है। प्रायः इसकी जो परीक्षण हम कराते हैं उसमें देखने से ये सामान्य मिलता है, टेस्ट रिपोर्ट में कुछ नहीं आता है। अगर हम बात करते हैं इसके बाद का, तो सेकंड जो होता है प्रोक्सिमल इसको अवस्थायी एक अवस्था कहते हैं, जो सेकंड वीक से उसके अंत तक खांसी के दौर अधिक आने लगते हैं। 2 सप्ताह मतलब सेकंड वीक जो होता है 8वें दिन से इसमें खांसी की मात्रा जो होती है
वो बढ़ जाती है। खांसी जो बाहर को सांस निकालते समय तेजी से और ऊंची आवाज़ के साथ, जिसे बालक को बेचैन कर देता है। बालक का जो शरीर होता है वो नीला पड़ने लगता है और हुपिंग कफ जो होता है, जिसमें हूँ हूँ आवाज़, इस टाइप की आवाज़ के साथ बच्चा खांसता है, या बड़े लोग भी इसमें खांसते हैं और लंबा सांस नहीं ले पाते हैं। जब भी लंबा सांस लेते हैं तो खांसी चालू हो जाती है। जो कफ का जो वेग होता है वो कफ निकालने के बाद उल्टी आ जाने की कंडीशंस आती है। कफ निकाले और कफ के साथ साथ में उल्टी हो गया, अथवा जब बालक गाढ़े श्लेष्मा म्यूकस को निगल जाता है तो वो शांत हो जाता है। लेकिन इससे एक डिमेरिट्स जनरेट होती है कि वो पेट में अगर खांसे अपने बलगम नहीं निकाल पाए तो वो जब वापस जाएगा तो लंग्स में नहीं जाएगा, वो चले जाएगा आपके पेट में, और पेट में जाएगा तो क्या होगा, इसमें सॉल्ट होता है और सॉल्ट उस जगह पे, कफ का सॉल्ट जब पड़ेगा तो व्यक्ति की भूख जो होगी वो ख़त्म हो जाएगी। तो इसके अब कंडीशन में जो बच्चा होता है उसको निगल जाता है तो वो खांसी को महसूस करता है कि खांसी शांत हो गई, लेकिन 10 दिन के बाद पेट से रिलेटेड डिसऑर्डर जनरेट होने लगते हैं। और व्यक्ति जो होता है उसमें पसीना भी बहुत आता है। बालक जो होता है वो खेलते खेलते ही सो जाता है, या मतलब सोते सोते ही उठ जाएगा, और वो उठा हुआ नहीं रहता, वो खेलते रहता है सोए में ही। तो ये एक गंभीर कंडीशंस हो जाता है। व्यक्ति जो होता है, बच्चा जो होता है, वो भ्रम और अपेक्षा की का होना उसमें संभावित कारण बनने लगता है, लक्षण बनने लगता है। चेहरा फूला हुआ और आँख के चारों ओर से सूजन दिखाई देती है। और जो इसका तीसरा जो होता है उसको कंसल्टेंट अवस्था कहते हैं। चौथे सप्ताह में खांसी के जो आक्रमण होती है उसमें की जो तीव्रता होती है वो कम हो जाती है। अब बालक खांसते खांसते उल्टी भी नहीं करता, हप की आवाज़ भी नहीं आती। अंत में खांसी शांत हो जाती है, भूख लगने लगती है और बच्चे के सामान्य स्वास्थ्य में सुधार होने लगता है। थक गया ना मैं भी पढ़ाते पढ़ाते। आप लोग बोलते हैं क्लास ही नहीं लेता। क्लास कैसे नहीं लेता भाई, क्लास तो मैं ले ही रहा हूँ। अब रोग की पहचान भी ज़रूरी है, तो टेस्ट कराने की आवश्यकता पड़ती है। प्रयोगशाला में परीक्षण के लिए हम ESR टेस्ट कराते हैं, जो कि ये एक सामान्य टेस्ट है कि व्यक्ति सांस फूल रहा है तो कितना, और उसका ESR कितना बढ़ा है ये देखने से पता चल जाता है। अगर उधर श्वास मार्ग के लिए किए गए हैं तो श्लेष्मा की बी प्यूरिटिस की उपस्थिति रोग को निर्णायक बनाती है। प्रथम अवस्था में ये सामान्यतः प्रतिशैया से प्रभेद करना कठिन होता है, किंतु द्वितीय अवस्था में रोग निर्देशक ऐसे आवाज़ करते ना तो शब्द खोखों के प्रकाशित होने पर कोई निर्णय करने में कोई भ्रम नहीं रह जाता। अब रोग के परिणाम क्या हो सकते हैं उनको भी आपको समझना होगा। रोगी जो होता है वो दुर्बल हो जाता है, टीबी से पीड़ित होता है, अस्थि हो गए, कोमला मतलब कोमला नहीं, लीवर हो गया, उसमें रिकेट्स नाम के स्वरूप से युक्त, और मस्तिष्क में जल वृद्धि से ग्रस्त हो सकता है, मेनिंजाइटिस जनरेट हो जाए। मस्तिष्क संबंधित लक्षणों पर होने पर रोग के परिणाम स्वरूप अमंगलकारी होता है। रोग का जो कंडीशन है वो मंगलकारी नहीं होता है, अमंगलकारी हो जाता है, व्यक्ति के साथ अमंगल होने वाला है। श्वासनी शोथ मतलब जो लंग्स के अंदर जो इन्फ्लेमेशन हुआ है वो अपेक्षित पक्षघात जिसको पैरालिसिस कहते हैं, आंत्र वृद्धि जिसमें इंटेस्टाइन जो होता है वो बढ़ जाता है, गुदा भ्रंश जिसमें
फिस्टुला, नेत्रों की जो म्यूकस मेम्ब्रेन, म्यूकस श्लेष्मिक कलाएँ जो होती हैं उसमें से रक्तस्राव या रेटिना के पास